नमस्ते फ्रेंड्स, गीतांजलि होम फूड को आपण मानक अनेक अनेक स्वागत। आज आम बनवा पूरा रेस्टोरेंट व ढाबा स्टाइल चिकेन करी। यहाँ खावाई भी बहुत टेस्ट, बनवा भी बहुत सहज। तो एमती थे निश्चय ट्राए करेंगे चिकेन करी। यहाँ भात कि रुटी कि नान रुटी सहित खावाई बहुत टेस्ट लगे। तो थे एमती निश्चय ट्राए करेंगे। तो चलते स्टार्ट करवा। आज रेसिपीटी हूँ चिकेन करी। मुझे 1 किलो चिकेन नहीं आईटा मु छोट छोट पीस सब गुड़ा काटी नहीं। तो युड़ाक भल से 4 ରୁ 5 थर धोईकी यहाँ मेरिनेसन कर 1 स्पून हलदी गुंड 1 स्पून लुण मुझे यहाँ मेरिनेसन कर रखिनेबी। तो यहाँ गोटे मसला बनवा मुझे नेली पियाज काजू चारमगज पोस्त 4टी कंचा लंका देकरी यहाँ मुझे फाइनली गोटे पेस्ट बन नेली। गोटे पैन रे मुझे 4 ରୁ 5 स्पून तेल देदेली। तो देदेली तेजपत्र डालचीनी देदेली स्टार फूल 4टी गुजराती गोटे बड़ अलेच आउ किछि लवंग आउ गोलमरीच ये मु फाइनली चॉप करिथिबा पियाज देदेली। तो पियाज देकी एटा सब गुड़ा गोल्डन ब्राउन हैला पर्यंत भाजिबे जिमिति हमर कलर देखि पारथबे। तो एमिति कलर हैला पर्यंत पियाजटा को भाजिबे। तो देखिबे हमर टेस्ट बहुत बढ़िया आसीबो। तो पेस्टटा जो बनैथिले तो चारमगज आउ काजूर एटी मु एटा ऐड करदेली। एटा देकरी एटा भी किसी समय पे कषि नवा। तो एटा कवर करिकरी गोटे 5 मिनिट एटा भल से कषि नेबे। तो मझे मझे चेक करथबे तो नले तले लागी जिवो हमर काजूटा पड़ी। तो देखि पारथबे हमर मसलाटा भी भल से कषि हो गलानी। तो तेल भी छाड़ी गलानी। तो एठी दे देली मो किछि पाउडर मसला देदेली 1 स्पून हलदी गुंड 1 स्पून लंका गुंड 1 स्पून जीरा गुंड 1 स्पून धनिया गुंड देदेली 1 स्पून एठी गरम मसला। तो यही सब को भी देकरी किछि समय पे भाजी नवा। आमे एटा लो फ्लेम रे ही भाजीबे जेहेतु हमर मसलाटा काजू पड़ी तले लागी जिवो। तो एटा हमर लो फ्लेम रे ही मसलाटा को भल से तो कषि नवा। मसलाटा भल से कषि हो गलानी देखि पारथबे। तो मु एटी देदेली 1 कप दही। तो एटा मु फेंटी की देई नै छी दहीटा एटा भी किसी समय पे कषि नवा। तो देखि पारथबे हमर कलरटा बहुत बढ़िया आसला देखा जाउछि ना पूरा रेस्टोरेंट स्टाइल। तो हमर कलरटा एमिति ही आसिया दरकार। तो मु एठी देदेली स्वाद अनुसार किछि लुण। तो लुण देकरी भी ये सब भल से गोले नवा। एटा कवर करके किछि समय पे सिझिबा पई छाड़दबा। तो रेडी हो गलानी देखि पारथबे हमर मसलाटा मु आपन मानक देखुछि 5 मिनिट परे देखि पारथबे हमर मसलाटा पूरा परफेक्ट है बनिछि। तो हमर तेल गुडाक रिलीज भी कर देछि देखि पारथबे। तो यही सब भल से गलेगिरी ये मु चिकेन गुड़ाक ऐड करदेली। तो चिकेन गुड़ाक देकरी ये सब भल से गले नवा। यहाँ भी कषा पड़ो गोटे 10 ରୁ 15 मिनिट आमर चिकेनटा भी कषा पड़ो। तो यही सब को भल से कषि नवा। यहाँ भी मु घड़ेगिरी किसी समय पे यहाँ भी गोटे 5 मिनिट पे छाड़देवी। तो मझे मझे चेक करथिबे तले नले लागी जिवो। तो देखि पारथिबे 10 मिनिट पर मु आपन को देखौछि। तो देखि पारथिबे हमर चिकेनटा भी बहुत बढ़िया से हो जाइछि। आपन जदि ग्रेवी दरकार अल्प टिके पानी देबे नहेले एमिति भी चिकेन रो बहुत गुडा ग्रेवी बाहरिबो। तो मु अल्प टिके पानी देकरी ऐसा फुटिबा पई छाड़ देली। तो एटा कवर करिकि पुणी 5 मिनिट कि 10 मिनिट पर्यंत एटा फुटिया पई छाड़ दी। तो रेडी हो गलानी हमर गरमा गरम ढाबा स्टाइल चिकेन करी। तो एमिति थरे निश्चय ट्राए करिवे बहुत टेस्ट बनिबो। एटी मु दे देली किछि गरम मसला देदेली किछि धनिया पत्र चॉप करिथिया धनिया पत्र देकरी ए सब भल से गले नवा। एटा भात कि रुटी कि नान रुटी सहित खाइबे बहुत टेस्ट बनिबो। तो एमिति थरे निश्चय ट्राए करिवे। मो वीडियोटी जदि आपण मानकु भल लागिथिबो तो गोटे लाइक गोटे सब्सक्राइब निश्चय करनेबे।